हम लोग नूरी वाटरफॉल पहुंच गए और अभी भी रास्ता बाकी है। रास्ता ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है। ये साथ मेरा कज़न है शेर खान, वो साथ दूसरा कज़न है आकिब खान, क्लास फेलो भी साथ रहे हैं हम लोग। ये देख सकते हैं आप, ये एरिया, ये सारा देखें। हम नूरी वाटरफॉल आ गए। यही देखो जी, आपका क्या ख्याल है शेर खान, मज़ा आ रहा है? और आप? बहुत मजा आ रहा है जी हमको। हम 1 घंटा बाइक पे आए हैं, बहुत ही मजा आ रहा है। चलो चलो ये हम तैर रहे, देखो ना, ये देखो हम तैर रहे